10 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट ईटिंग हेल्दी फूड। नंबर 10, ओट्स वजन घटाने में मददगार है। नंबर 9, नींबू शरीर को क्षारीय अल्कलाइन बनाता है, जिससे सूजन और बीमारियां कम होती हैं। नंबर 8, गाजर में बीटा कैरोटीन होता है, जो विटामिन ए बनकर आंखों के लिए लाभकारी होता है। नंबर 7, खीरे में लगभग 96% पानी होता है, जो गर्मी में डिहाइड्रेशन से बचाता है। नंबर 6, लहसुन शरीर में बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है। नंबर 5, सेब में फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, जो इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। नंबर 4, ऑलिव ऑयल दिल के लिए लाभकारी होता है। नंबर 3, दही पाचन तंत्र के लिए फायदेमंद है। नंबर 2, ड्राई फ्रूट्स दिमाग के लिए अमृत समान है। नंबर 1, हरी सब्जियां शरीर को डिटॉक्स करती हैं।